Texas. Security analysis. Okay, listen, please. Suppose there is a US-based fund. So there is a US-based mutual fund. It invests globally. It has decided to invest 60% in emerging markets and 40% in developed economies. This US-based fund has decided to invest 60% in emerging markets and 40% in developed economies. For instance, if we talk about UK, it is emerging or developed? Developed. Okay. So 60% in emerging market and 40% in developed economies. Kahan pe jyada risk hai? Emerging market. But wahan pe return ka scope bhi jyada hai. Developed economies mein risk and return both are lower profile. This 60% in emerging market will go into four countries: Brazil, Russia, India and China. We call them the BRIC economies. Brazil, Russia, India and China. And suppose the percentages decided are 5%, 15%, 30% and 10%. 5, 15, 30 and 10. This 30% which is allocated to India, will be invested in three asset classes. This 30% will be invested in three asset classes. The asset classes are equity, bond and hybrid securities. Equity, bond and hybrid securities. Hybrid securities are those securities which possess the feature of both equity and bond. For example, convertible debentures. So convertible debentures, so debentures bhi hai, but convertible hai, so equity ka feature bhi hai. We call them hybrid. Hybrid matlab mixed. And suppose the allocation decided is 50%, 30% and 20%. Okay, you could see that maine bahut sara portion bola nahi hai. For example, Brazil mein kahan kahan invest kar rahe hai, Russia mein kahan, China mein kahan. Waise developed economies mein I have not named the countries. What I wanted to explain to you all is that the allocation of the fund into emerging and developed, then the allocation of emerging into four countries, and then the allocation of a country into asset classes is a part of portfolio management. What management? Portfolio management, which is not our chapter. Okay. Instead, within bonds, which bond will we buy? Bond A, bond B, bond C, bond D, bond E. Within equity, which equity will we buy? How we decide a particular bond, a particular stock, that is called security analysis. You should understand the difference. Portfolio management deals with the allocation of the entire funds into different economies, into different asset classes. While security analysis is micro, it goes into individual stocks. Reliance buy kare, ki Tesco buy kare, ki Infosys buy kare. What is that? Security analysis. So this chapter is security analysis. And then after a small chapter called dividend policy, we have a chapter called portfolio management. So security analysis and portfolio management with distinction should always be maintained so that your pickup is always good. Okay? So I will include this as just a warm-up discussion so that you will always remember the same. Please write down warm-up. So warm-up ke andar, jaise board pe likha hua hai, US-based fund. US-based fund. Jaise India mein mutual fund hota hai, to US-based fund. Do part kar diye. First part is emerging market and second part is developed economies. Left wala part is emerging market. Emerging market. And right wala part is developed economy. Emerging market, developed economy. Emerging market ke bracket mein 60% likh do. And developed economy ke bracket mein 40%. Emerging mein 60%, developed mein 40%. Emerging market ke andar चार कंट्रीज का नाम लिखा है, ब्राजील, रशिया, इंडिया एंड चाइना. इमर्जिंग मार्केट के अंदर आई हैव रिटन फोर कंट्रीज, ब्राजील, रशिया, इंडिया एंड चाइना. ओके, ऐसे ही फॉर जनरल अवेयरनेस, दीज आर नोन एज द ब्रिक इकोनॉमीज. ब्राजील, रशिया, इंडिया एंड चाइना, उस पे मन से परसेंटेज लिखा है 5, 15, 30 and 10. 60% का ब्रेकअप, ठीक है, 5, 15, 30 and 10. उसके बाद जो इंडिया में 30% है, उसका ब्रेकअप नीचे लेके आ गया कि इंडिया में कहां कहां इन्वेस्ट करेगा.
तो इंडिया में 30% इज ब्रोकन डाउन इनटू इक्विटी बॉन्ड एंड हाइब्रिड सिक्योरिटीज. इंडिया का 30% तीन पार्ट में ब्रेक हो गया, इक्विटी बॉन्ड एंड हाइब्रिड सिक्योरिटीज. इक्विटी बॉन्ड एंड हाइब्रिड सिक्योरिटीज, मेरा यहाँ 50 लिखने का मतलब ऑब्वियस है कि 30% का 50% ना, मतलब 15 ऑब्वियसली, ठीक है ना. तो इक्विटी में सपोज 50%, बॉन्ड में 30%, हाइब्रिड में 20%. इक्विटी में 50%, बॉन्ड में 30%, हाइब्रिड में 20%, ठीक है. तो ये पूरा का पूरा जो दिख रहा है, व्हाट इज दिस पोर्टफोलियो मैनेजमेंट. देन व्हाट इज सिक्योरिटी एनालिसिस, बॉन्ड के अंदर कौन सा बॉन्ड, हाउ डू वी एनालाइज दैट, दैट इज व्हाट सिक्योरिटी एनालिसिस. तो नीचे लिख लो, दिस एंटायर एलोकेशन इज नोन एज पोर्टफोलियो मैनेजमेंट. दिस एंटायर एलोकेशन इज नोन एज पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, इज नोन एज पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, फुल स्टॉप. द चॉइस ऑफ इंडिविजुअल इक्विटी स्टॉक्स, द चॉइस ऑफ इंडिविजुअल इक्विटी स्टॉक्स, द चॉइस ऑफ इंडिविजुअल इक्विटी स्टॉक्स कॉमा बॉन्ड्स, द चॉइस ऑफ इंडिविजुअल इक्विटी स्टॉक्स कॉमा बॉन्ड्स एटसेट्रा एटसेट्रा falls under the domain of security analysis, falls under the domain domain, falls under the domain of security analysis. ठीक है, तो security analysis में पूरे chapter में जो अपने करने वाले हैं तीन parts से, one is equity, second part is bond, third part is hybrid, जिसमें मेरे को ये सिखाना है equity stock कैसे decide करेंगे, कौन सा buy करना है, bond कैसे decide करेंगे और hybrid securities कैसे decide करेंगे, ठीक है. एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इट हैज ऑलवेज बीन अ वेरी टेस्टेबल टॉपिक. इवन इन दिस एग्जाम मे 14 अराउंड 25 और 24 मार्क्स सम्स केम ऑन दिस, व्हिच मींस एक सम इज वेयर द टोटल ऑफ 4 सम्स इन दिस पेपर मे 14 इन द सिक्योरिटी एनालिसिस. ओके ठीक है, देखो पहला चेंज, वी डिवाइड आवर डिस्कशन ऑन सिक्योरिटी एनालिसिस, We divide our discussion on security analysis into three sections. We divide our discussion on security analysis into three sections. Dash. Next line. Section one. Bond. Section one. Bond. यहाँ पे जो bond है उसका मतलब क्या है? Convertible या non-convertible? नॉन कन्वर्टेबल, बिकॉज कन्वर्टेबल को तो मैं हाइब्रिड में ले जाऊंगा ना, या बॉन्ड में लिख देना ब्रैकेट में नॉन कन्वर्टेबल. नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड्स का डिस्कशन होगा. सेक्शन टू इक्विटी, सेक्शन टू इक्विटी, सेक्शन थ्री हाइब्रिड सिक्योरिटीज, हाइब्रिड सिक्योरिटीज ब्रैकेट में दैट इज कन्वर्टेबल्स, हाइब्रिड सिक्योरिटीज ब्रैकेट में दैट इज कन्वर्टेबल्स, हाइब्रिड सिक्योरिटीज ब्रैकेट में दैट इज कन्वर्टेबल्स. ठीक है, टाइम इन्वेस्टमेंट वाइज बॉन्ड में अलॉट ऑफ टाइम इज टू बी गिवन, इक्विटी में अलॉट ऑफ टाइम, हाइब्रिड सिक्योरिटी जस्ट अ बैलेंसिंग फिगर टुवर्ड्स द एंड, रैप अप फटाफट हो जाता है. फर्स्ट टू वाला एकदम अलग अलग चैप्टर्स ट्रीट कर सकते हो. इनफैक्ट इंस्टीट्यूट के मैट में जो कैटेगराइजेशन चैप्टर्स का वो इस तरह से नहीं है. ठीक है, दे हैव अ चैप्टर ऑन बिजनेस वैल्यूएशन, दे हैव अ चैप्टर ऑन कैपिटल मार्केट वेयर दे हैव प्लग्ड इन दीस टॉपिक्स, वी क्लासिफाई देम दिस वे. ओके, सो लेट्स से हेडिंग सेक्शन वन analysis of bonds, section 1 analysis of bonds, section 1 analysis of bonds. पहले से अपने acknowledge कर लें कि bonds का visibility अपने जैसे retail public को India में बहुत कम थी दिखते हैं. इक्विटी का विजिबिलिटी अपने सबको बहुत ज्यादा दिखता है. सून एज यू स्विच ऑन अ बिजनेस चैनल, यू ओपन द न्यूज़पेपर, यू फाइंड स्टफ रिटन अबाउट इक्विटी एंड देयरफॉर देयर इज अ लॉट ऑफ रिसेप्टिविटी. बट बॉन्ड के बारे में रियलिस्टिक डेटा अपने को कमती दिखता है, या दिखता है तो इंटरेस्ट आता नहीं है. ओके, तो बॉन्ड मार्केट इंडिया में काफी सबड्यूड है. इट हैज नॉट ओपनड अप द वे इट हैज ओपनड अप इन अदर इकोनॉमीज, बट इफ यू विजिट इवन NSE नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का वेबसाइट, होलसेल डेट मार्केट सेगमेंट WDM, यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ एक्टिविटी गोइंग इनटू बॉन्ड, नॉट एट द रिटेल लेवल बट एट द इंस्टीट्यूशनल लेवल. ये मैंने इसलिए बोला है बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट तीन चार क्लास करने के बाद दे कीप ऑन आस्किंग सर बॉन्ड कहाँ दिखता है कहाँ नहीं दिखता है. तो NSE के वेबसाइट में WDM सेगमेंट में आपको दिखेगा बैंक्स एंड अदर इंस्टीट्यूशंस आर मेजर प्लेयर्स इन द बॉन्ड मार्केट. ओके, एंड ग्लोबली बॉन्ड मार्केट इज एटलीस्ट 5 times द साइज ऑफ द इक्विटी मार्केट, नॉट इन इंडिया. ठीक है, तो बॉन्ड हैज अ मेजर एसेट क्लास कैटेगरी बट नॉट इन इंडिया. अब
बॉन्ड्स में अपने चैप्टर कैसे प्रोसीड करने वाला है वो बता रहा हूँ, जिससे कि थोड़ा सा आइडिया हो द वे आई विल मूव अहेड. माई फर्स्ट टारगेट इज टू एक्सप्लेन टू यू द वैल्यूएशन ऑफ बॉन्ड, हाउ डू वी वैल्यू बॉन्ड. My second target is to explain to you how do we calculate the internal rate of return of a bond. Internal rate of return, अगर नाम सुना हुआ रहता है तो कौन से चैप्टर में? कैपिटल बजटिंग, कि प्रोजेक्ट में इतना पैसा लगा रहे और इतना इतना आने वाला है, तो इतना लगा रहे इतना आने वाला है, छुपा हुआ रिटर्न क्या है, दैट्स कॉल्ड IRR ना. ठीक है, तो बॉन्ड में भी तो इतना पैसा लगा रहे और बॉन्ड में भी तो इतना इतना आने वाला है, तो बॉन्ड में पैसा जा रहा है, उस पर पैसा आ रहा है, उसके अंदर भी तो IRR होगा. बट दैट इज नॉट कॉल्ड IRR, दैट इज कॉल्ड YTM. वॉट इज इट कॉल्ड? YTM. एनी फुल फॉर्म प्लीज? Yield to maturity. Yield to maturity. फिर से फर्स्ट पार्ट मेरे को सिखाना है तुम लोग को बॉन्ड का वैल्यूएशन कैसे होता है. सेकेंड पार्ट सिखाना है बॉन्ड का IRR, which is called YTM, कैसे निकालते हैं. Which means what? Which means this, that अगर एक बॉन्ड का दाम आज 920 चल रहा है, 920 चल रहा है, तो if I buy the bond at 920, what is the hidden return I will earn from the bond? That's called YTM. ठीक है. तो थर्ड पार्ट वी विल एक्नॉलेज दैट जो भी अपने ऊपर यील्ड निकाले हैं YTM, वो श्योर नहीं है. मतलब तुम एक्चुअली बाई करेगा तो जो YTM तुमने निकाला था 14%, वो आप कमा पाओगे श्योर नहीं है. तो इसका मतलब देयर इज अ रिस्क एलिमेंट इन्वॉल्व्ड. द थर्ड पार्ट इज रिस्क एनालिसिस. व्हाट एनालिसिस? रिस्क एनालिसिस, दैट्स द मेजर पार्ट. वैल्यूएशन इज ईजी, YTM इज ईजी, रिस्क एनालिसिस इज एन इन्वॉल्विंग स्टफ. ठीक है, तो थर्ड पार्ट होगा रिस्क एनालिसिस. फोर्थ पार्ट होगा इम्यूनाइजेशन. इम्यूनाइजेशन मतलब अपने ऐसा क्या करें, किस तरह से बॉन्ड में इन्वेस्ट करें कि मेरे को बॉन्ड खरीदते समय श्योर हो, श्योर कि मैं इतना परसेंट कमाऊंगा, कोई रिस्क नहीं हो. इम्यूनाइजेशन, हाउ डू आई इम्यून माई सेल्फ फ्रॉम रिस्क. ओके, इम्यूनाइजेशन. फोर्थ पार्ट विल बी इम्यूनाइजेशन एंड फिफ्थ पार्ट वुड बी सम अदर डिस्कशंस, जो कि स्टेज पे मैं हिंट दे नहीं पा रहा हूँ. तो बेसिकली दिस इज द वे दैट वी विल प्रोसीड. ठीक है, तो प्लीज राइट डाउन. पॉइंट नंबर वन, बॉन्ड वैल्यूएशन. Point number one, bond valuation. Okay. Now, bond valuation हो या stock valuation हो या plant valuation हो, most assets are valued as per the discounted cash flow technique. What technique? Discounted cash flow, DCF. Which means an asset is called an asset because it is going to generate future cash flows. तो जो future cash flows पाने के लिए ही तो हम लोग खरीद रहे हैं asset. तो उस एसेट का दाम आज क्या होना चाहिए? द फ्यूचर कैश फ्लोज और द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोज. प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर कैश फ्लोज डिस्काउंटेड एट आवर रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न. डिस्काउंटेड एट द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न. ओके, व्हिच मींस अभी आपको कॉपी नहीं करना, डिस्कशन चल रहा है. आई एम राइटिंग अ वर्ड ऑन द बॉन्ड आईवी. आईवी का मतलब है इंट्रेंसिक वैल्यू. व्हाट? इंट्रेंसिक वैल्यू ऑफ अ बॉन्ड. इंट्रेंसिक वैल्यू ऑफ अ बॉन्ड मींस द शुड बी प्राइस ऑफ अ बॉन्ड, not the actual price, the should be price, ki bond ka dam kya hona chahiye. So the intrinsic value of a bond is equal to PV of future cash flows. PV of future cash flows discounted at the required rate of return. Discounted at the required rate of return. This is what we have to do. It's simple. Bond valuation koi complicated cheez nahi hai. Jo cash flows hai bond ka, unko pull karna hai. Kise? Required rate of returns. Theek hai, to required rate of return kya hoga? Required rate of return from a bond should be the yield available on similar bonds. Required rate of return from a bond should be the yield available on similar bonds. Which means, slow kar raha hu, ye 5 saal ka bond hai, 5 years ka, issued by a company with a credit rating of AA. This is a 5 year bond issued by a company with a credit rating of AA. अपने को credit rating symbols learn करने का responsibility exam में नहीं है, but at least when I say AA, you get the hint that high credit rating या low. High, वो hint काफी है. Had I said CC, क्या होता? Low. समझा? तो credit rating का symbols exact क्या होता वो नहीं जानना है, but a side feeler is obviously required. So this is a bond which is a 5 year bond issued by a company with a credit rating of AA. जैसे आप लोगों को समझ में आता है डिफॉल्ट का प्रोबेबिलिटी हाई है कि लो है? लो है. डिफॉल्ट होने का चांस लो है बिकॉज द रेटिंग इज हाई एंड द कंपनी इज अ सीमेंट कंपनी. व्हाट कंपनी? सीमेंट कंपनी. तो मैंने तीन फीचर बताया इस बॉन्ड का, मैच्योरिटी 5 साल, रेटिंग AA और कंपनी कौन सा इशू कर रहा है? सीमेंट कंपनी. तो इन दैट केस बाजार में उसी समय जो बाकी बॉन्ड्स बिक रहे हैं 5 साल के सीमेंट कंपनी के AA रेटेड, उनका यील्ड अगर 15% है. क्या यील्ड है? 15%. यानी वीक है, we can earn 15% in similar bonds. So jahir hai, if we buy this bond, our required rate of return would be what? 15, because that's your opportunity cost. Aap 15% similar risk ke saath earn kar sakte ho. To required rate of return bond chapter mein jyada jhamela nahi hai. Jabki jab equity chapter karenge na, to required rate of return
If you would try to remember, at least कुछ लोगों को याद तो आएगा, वो IPCC level का CAPM model हो गया, capital asset pricing model, RF plus RM minus RF into beta. तो lot of discussion over there. Equity में required rate of return सिखाने में one and a half, two classes लग जाएगा. Bond में required rate of return में कुछ focus ही नहीं, एकदम easy है. Required rate of return from this bond is the yield on similar bonds. What I can earn elsewhere, that is the return I require from this bond. ठीक है, तो no focus on RE, it's normal stuff. So intrinsic value of a bond is PV of the cash flows discounted at required rate of return. Ab aur ek cheez dekhna. Price of the bond P0. Price of the bond P0 equal to PV of future cash flows. PV of future cash flows discounted at YTM of this bond. Discounted at YTM of this bond, which means अभी ऊपर में जब मैंने इंट्रेंसिक वैल्यू लिखा तो इंट्रेंसिक वैल्यू वॉज एक्चुअल प्राइस और शुड बी प्राइस मेरे प्राइस क्या होना चाहिए, और नीचे में जो लिखा है पीजर वो क्या है एक्चुअल प्राइस. दोनों का दोनों DCF से आता है, कैश फ्लो को टालने, बट बात है टाल रहे किससे. अगर अपने सिमिलर बॉन्ड्स के यील्ड से पुल कर रहे हैं कि देख दूसरे बॉन्ड्स 15% दे रहे हैं तो 15 से पुल किया हुआ दाम क्या होना चाहिए, बट अगर अपने इसी बॉन्ड के यील्ड से पुल कर रहे हैं, जिस बॉन्ड को वैल्यू कर रहे हैं उसी बॉन्ड के यील्ड से पुल कर रहे हैं, तो इन दैट केस आएगा उसका प्राइस. If you pull at the yield on similar bonds, you will get intrinsic value, should be price. If you pull at the yield of that bond, you will get what? Actual price. 90% of the chapter, leaving apart this first point and second point jo karunga, uske alawa pure chapter mein there is a hidden assumption, implicit assumption, ki the market is in equilibrium, which means intrinsic value and price are what? Same. Which means the yield on similar bonds and yield on this bond is what? Same. मतलब केवल शुरू शुरू में जरा सा डिस्कशन हो रहा है कि सर ये इससे अलग है तो क्या करेंगे, वो केवल शुरू का पार्ट है. बाकी आगे चैप्टर में जाते हुए हर सम में अज्यूम करना पड़ता है कि बॉन्ड सही दाम पे बिक रहा है. सही दाम समझ रहे, कि बॉन्ड का एक्चुअल प्राइस इज इक्वल टू व्हाट शुड बी प्राइस. वो कैसे हो सकता है एक्चुअल प्राइस इक्वल टू शुड बी प्राइस, मतलब रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न इज इक्वल टू यील्ड ऑन द बॉन्ड. ठीक है, तो अगर ये दोनों इक्वल नहीं है, मान लेते हैं दोनों इक्वल नहीं है, तो मैं फिगर लिख रहा हूँ. एक्चुअल प्राइस ऑफ द बॉन्ड इज 920 रुपया, पर बॉन्ड का दाम होना चाहिए 960. सपोज बॉन्ड का दाम होना चाहिए 960, तो देने तैयार है और बॉन्ड बिक रहा है 920, तो बॉन्ड इज राइट नाउ अंडर प्राइस्ड और ओवर प्राइस्ड. अंडर प्राइस्ड, बॉन्ड इज ट्रेडिंग चीप. बॉन्ड इज राइट नाउ अंडर प्राइस, सस्ते मिल रहे हैं, हम लोग 960 देने तैयार है, उसका दाम चल रहा है 920, तो सस्ता चल रहा है, तो वी शुड गो लॉन्ग और वी शुड गो शॉर्ट. लॉन्ग, मैं लॉन्ग शॉर्ट का मतलब बताया था, लॉन्ग माने बाय, शॉर्ट माने सेल. ठीक है, तो लॉन्ग माने बाय, शॉर्ट माने सेल. सिंस बॉन्ड सस्ता बिक रहा है, अपने को 920 पे बाय कर लेना चाहिए. उल्टा, अगर बॉन्ड का जो एक्चुअल प्राइस है दैट इज 1020, तो बॉन्ड इज अंडर प्राइस्ड और ओवर प्राइस्ड. ओवर प्राइस्ड, या वी से दैट द बॉन्ड इज ट्रेडिंग रिच, द बॉन्ड इज ओवर प्राइस्ड ट्रेडिंग रिच, तो वी शुड गो लॉन्ग और वी शुड गो शॉर्ट. शॉर्ट, अपने को इस बॉन्ड को शॉर्ट करना चाहिए, सेल करना चाहिए. ठीक है, वी शुड सेल द बॉन्ड. तो अभी का जो डिस्कशन है बॉन्ड वैल्यूएशन में, उसमें तुमको ये टोन दिखेगा कि अंडर प्राइस्ड ओवर प्राइस्ड वगैरह, पर मैं बार बार बोलते जा रहा हूँ, आगे जाके चैप्टर में रिस्क एनालिसिस वगैरह में हर समय ही मानना पड़ता है प्राइस और इंट्रिंसिक वैल्यू क्या चल रहा है, सेम. बॉन्ड इज नीदर अंडर प्राइस्ड नॉर ओवर प्राइस्ड, इट इज ट्रेडिंग एट इक्विलिब्रियम प्राइस. ओके, इफ यू बाय द बॉन्ड यू विल एग्जैक्टली अर्न दैट रिटर्न विच यू रिक्वायर, नॉट मोर नॉट लेस. ओके, लिखो प्लीज. पॉइंट नंबर वन, नाम तो दिखा दिया क्या, बॉन्ड वैल्यूएशन. ठीक है, bond valuation is a DCF exercise. Full form pe dikkat hai to full form likh dena, discounted cash flow. Bond valuation is a DCF matlab discounted cash flow. Bond valuation is a DCF exercise. Dash, next line jo board pe likha hua hai, IV0 equal to PV of future cash flows discounted at the required rate of return. PV of future cash flows discounted at the required rate of return. PV of future cash flows discounted at the required rate of return. Para change where RE required rate of return equal to yield available on similar bonds. RE equal to yield available on similar bonds
यील्ड अवेलेबल ऑन सिमिलर बॉन्ड्स, सिमिलर बॉन्ड्स पे जो हम कमा सकते हैं वही तो इस बॉन्ड से मांगेंगे. यील्ड अवेलेबल ऑन सिमिलर बॉन्ड्स, यील्ड अवेलेबल ऑन सिमिलर बॉन्ड्स. पैरा चेंज पी जीरो, पी जीरो इक्वल टू पीवी ऑफ फ्यूचर कैश फ्लोज, पीवी ऑफ फ्यूचर कैश फ्लोज डिस्काउंटेड एट YTM ऑफ दिस बॉन्ड. PV of future cash flows discounted at YTM of this bond. Discounted at YTM of this bond. इसी बॉन्ड के yield से बोल कर रहे हैं. Discounted at YTM of this bond. Para change case one. Para change case one. P0 less than IV0. P0 less than IV0. Bond का दाम सस्ता है. P0 less than IV0. Dash. Bond is. Bond is trading cheap. Bond is trading cheap. Bond underpriced. Actually, trading cheap. Bond is trading cheap and investor should go long. Bond is trading cheap and investor should go long. Investor should go long. Long matlab buy. Case 2. P0 greater than IV0. P0 greater than IV0. Bond ka dam jyada chal raha hai as compared to jo hona chahiye. Dash. Bond is trading rich. Bond is trading rich. Matlab overpriced. Bond is trading rich. And investor should go short. Bond is trading rich. And investor should go short. Investor should go short. Case 3. P0 equal to IV0. P0 equal to IV0. Dash, bond is correctly priced. Bond is correctly priced. Bond is correctly priced. Full stop. Investor can buy the bond. Investor can buy the bond. Investor can buy the bond to earn normal return. Investor can buy the bond to earn normal return. Buy karega to wahi return milega jo bazaar mein dusre bond se mil raha hai. Can buy the bond to earn normal return. Okay. तो एक बार ये स्लो करके ये सिंबल्स इंट्रोड्यूस कर दिए, अब इसका प्रैक्टिस कर लेते हैं. तो प्रैक्टिस में कुछ कुछ वन लाइनर सम्स बोल रहा हूँ, इसलिए पहले वर्बली भी डिस्कस कर रहा हूँ लिखाने के बजाय. सुनना प्लीज.